झुंझुनू जिले से इस वक्त की बड़ी खबर निकल के सामने आ रही है। झुंझुनू जिले के कई शहरों में किया ब्लैकआउट। बता दें कि झुंझुनू जिले के चिड़ावा, सूरजगढ़, सिंगाना, पिलानी एवं सुल्ताना में भी ब्लैकआउट घोषित कर दिया गया है। हालांकि प्रशासन अभी नहीं कर रहा है इसकी पुष्टि। आसपास के ग्रामीण इलाकों में देखा गया है ड्रोन, लेकिन सुरक्षा की दृष्टि से बजाया गया है सायरन। सभी घरों में लाइटों को बंद रखने के आदेश। आमजन से न घबराने की गई है अपील। शहर में अचानक काटी गई बिजली। मिली जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि एक एरिया में एक प्लेन घूमा जा रहा है, जिसे प्रशासन निगरानी कर रहा है। आपको यदि कोई भी सूचना मिलती है तो तुरंत पुलिस प्रशासन या एसपी पुलिस अधीक्षक को सूचना जरूर देवें।